तेबे अगस्त 10 तारिख शनिवार माने आज राज्यर 5 जिला को प्रबल वर्षा पर येलो वार्निंग जारी कर भुवनेश्वर स्थित पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे पश्चिम और झारखंड और पार्श्ववर्ती अंचल में एक घूर्णिबलय सक्रिय रही मौसुमी सक्रिय रही राज्य में वर्षा जारी रही। तेबे आसंतु नजर पकेबा पाणीपागर कौन रही ताजा सूचना क्यों 5 जिला को हलदिया बा येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। संपूर्ण खबरटी जानापी भिडियोटी शेष पर्यंत निश्चित भाव देखु। आम चैनलटी को नुआ करी आसिले आम चैनलटी को एबे ही सब्सक्राइब कर दियंतु आउ पाखर थिबा बेल आइकनटी को दबाई दियंतु। आगको मध्य पाणीपागर समस्त प्रकार अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथम जानिबा पई। राज्य में मौसुमी सक्रिय रही जार प्रभाव में भीषण वर्षा नहीं आगामी 24 घंटा 5 जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। सही जिला गुड़िक है संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, देवगढ़ और केन्दुझर। एसबू जिले में गोटे दुईटी स्थान में 7 ରୁ 11 सेमी पर्यंत बर्षि पारे। सेहीपरि प्रबल वर्षा नहीं 10 तारिख 2 जिला झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिला को येलो वार्निंग जारी होती। 13 तारिख में 3 जिला सुंदरगढ़, केन्दुझर और मयूरभंज निमंते वार्निंग जारी होती भुवनेश्वर स्थित पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना मिली। आगको मध्य पाणीपागर समस्त प्रकार अपडेट खबर सर्वप्रथम पाइबा पई आम चैनल सहित जोड़ी हुई रहिबा पई आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकनटी को दबाई दियंतु।